आवश्यक है। सबसे पहले हम बात करेंगे बेनाड्रिल की। यह एक पुरानी पहली पीढ़ी की एंटीहिस्टामाइन है जो एलर्जी के लक्षणों को कम करने के लिए हिस्टामाइन को रोकती है। इसका इस्तेमाल सूखी और परेशान करने वाली खांसी के इलाज में किया जाता है। साथ ही एलर्जी के लक्षण जैसे छींक, बहती नाक, आंखों में पानी आदि में इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसका मुख्य घटक डाइफेनहाइड्रामाइन है। यह अक्सर नींद आने का कारण बनता है, इसलिए यह नींद लाने में भी मदद कर सकता है, लेकिन उन लोगों के लिए नुकसान होता है जिन्हें जागते रहने की आवश्यकता होती है। अब बात करते हैं जेडेक्स की। यह कई प्रकार की खांसी के लिए अलग अलग फार्मूले में मार्केट में मौजूद है, जिसमें सूखी और गीली दोनों तरह की खांसी शामिल हैं। इसका इस्तेमाल जेडेक्स के कुछ प्रकार सूखी खांसी